बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमारे पास मेडिसिन है रोंडेक्सी एबट कंपनी का, ये जो काम करता है नेज़ोफेरिंजाइटिस में, नेज़ल ड्रिप में, कॉमन कोल्ड, रिकरेंट कफ, ब्रोंकियल कफ और ब्रोंकियोक्टेसिस, अस्थमा, सीओपीडी, ये उसमें बहुत यूज़फुल मेडिसिन है। सर्दियों के जैसे अभी विंटर सीज़न चल रहा है तो उसमें हमारे पास कफ़ की कंप्लेंट बहुत आती है, बहुत ज़्यादा आती है, ख़ास तौर पे बच्चों में। तो हम बच्चों में भी दे सकते हैं और ये बड़ों में भी दे सकते हैं। एबट कंपनी का अच्छा रिज़ल्ट है इसका, बहुत ज़्यादा अच्छी मेडिसिन है। थैंक यू, जज़ाकल्लाह।